लगभग 12 प्रकार की ऐसी दवाइयाँ जिनको सैंपल जांच के लिए भेजे गए हैं। अभी 3 दवाइयों के जो सैंपल भेजे गए उसकी जांच आई है, रिपोर्ट आई है। उसमें कोई भी इस प्रकार के तत्व नहीं मिले हैं जिसके कारण ये कहा जा सके कि मौत इन दवाइयों के कारण हुई है। लेकिन जो बाकी बची हुई दवाइयाँ हैं, आज उम्मीद है कि शाम तक में उसकी रिपोर्ट आ जाएगी। जब तक उसकी रिपोर्ट नहीं आती है तब तक अभी कुछ भी कहना संभव नहीं है कि ये बात सही है कि बच्चों की मौत हुई है। लेकिन उसका कारण क्या है, अभी नीरी और भारत सरकार भी लगातार जो उनके लैब्स हैं वहाँ पर जो सैंपल भेजे गए हैं उसकी रिपोर्ट प्राप्त करने के लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि शाम तक इसकी फाइनल रिपोर्ट आएगी, तभी ये समझ में आएगा कि वो कफ सिरप के कारण हुआ है कि अन्य किसी दवाई के कारण हुआ है कि किस वजह से हुआ है। हमारे साथ इस वक्त भोपाल में हैं एनएचएम के सीनियर जॉइंट डायरेक्टर डॉक्टर प्रभाकर तिवारी। सर, क्या माने, बच्चे एक एक करके मर रहे हैं? देखिए, बड़ी ही दुखद घटना है और जैसा कि आप जानते हैं कि जो सामने आई है चीज़ें कि एक्यूट रीनल फेल्योर या एक्यूट रीनल नेक्रोसिस की वजह से बच्चों की किडनी फेल हुई और अल्टीमेटली उनमें से कुछ बच्चों की डेथ हो गई। तो मोटे तौर पर अगर देखें तो कोई ऐसा सब्सटेंस जो अभी प्राथमिक जांच में सामने आया है, किसी न किसी ड्रग के थ्रू या किसी और माध्यम के थ्रू बच्चों के शरीर में पहुंचा जिसने किडनी को नुकसान पहुंचाया। आमतौर पर जो एक्यूट रीनल इंजरीज होती हैं, एक्यूट रीनल फेल्योर होता है, वो या तो इन्फेक्शन या डिहाइड्रेशन या लो ब्लड प्रेशर या कभी कभी टॉक्सिसिटी की वजह से होता है। अभी जो कुछ केसेस में रीनल बायोप्सी से संबंधित रिपोर्ट प्राप्त हुई है उससे ऐसा प्रतीत होता है इसमें टॉक्सिसिटी जो है वो सबसे बड़ा कारण रहा। रीनल बायोप्सी हुई जिसमें टॉक्सिसिटी एक कारण आया, लेकिन एक जो होता है ना कि जो कफ सिरप जो है हर घर में बगैर प्रिस्क्रिप्शन के लोग जाके बाजार से लेके आ जाते हैं। एक स्कैर है कि आखिर कफ सिरप इतना खतरनाक हो सकता है। मेरा सवाल आपसे, देखिए, हमेशा से ये कहा जाता रहा है कि कभी भी बिना प्रिस्क्रिप्शन के ना तो दवाइयाँ खरीदी जाए ना ही बेची जाए। जो भी दवाइयाँ हैं, चाहे भले ही हम उनमें से कुछ को जरूर सरकार सेफ मानते हुए अक्रॉस द टेबल परमिशन देती है, पर अधिकतर जो ड्रग्स हैं वो शेड्यूल एच में आती हैं और शेड्यूल एच के ड्रग्स, कफ सिरप उसी में आता है। कफ सिरप भी उसका पार्ट है, आप देखेंगे उसमें लिखा रहता है। तो बिना प्रिस्क्रिप्शन के लोगों को नहीं लेना चाहिए। तो कारण हो सकता है सर, कफ सिरप कारण हो सकता है? देखिए, अगर कफ सिरप स्टैंडर्ड है तो कारण नहीं होगा, क्योंकि स्टैंडर्ड जो मेडिसिन है वो बहुत सारी रिसर्च और उसके बाद ही बाजार में आती हैं। ये हो सकता है कि कोई कफ सिरप का कोई बैच या कोई लोकली प्रोड्यूस्ड ऐसी कोई चीज़ हो जो वहाँ पर आ गई हो।